सबको नमस्कार। मैं हूं डॉक्टर मधुबाबू, संजीवनी प्राकृतिक आश्रम हैदराबाद से। दोस्तों, कई लोगों को सडनली नॉन स्टॉप हिचकी आते रहता है। ऐसे वाला प्रॉब्लम ठीक करने के लिए एक होम रेमेडी से इसको कम कर सकते हैं। हमें चाहिए पान की पत्ता और केसर। एक पान की पत्ता लेके उसमें 4 पीसेस का केसर रख के पान की तरफ खाना चाहिए। ऐसा करे तो 1 घंटे के अंदर आपका हिचकी का प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। करके देखिए। ऐसी तरह मेडिसिन या सर्जरी के बिना आपका हेल्थ प्रॉब्लम ठीक करना चाहिए तो नीचे स्क्रॉलिंग वाला नंबर को फ़ोन कीजिए, हमारे आश्रम को विजिट कीजिए। फिर मिलेंगे। नमस्कार।